कुदरत का सबसे बड़ा धोखा। क्या आपने कभी किसी शिकारी तेंदुए को अपनी शिकार की जान बचाते देखा है? ऐसा ही कुछ हुआ अफ्रीका के जंगलों में। दक्षिणी अफ्रीका के कैंगारू नेशनल पार्क में जब एक खूंखार तेंदुए ने एक नन्हे से हिरण इम्पाला क्लिफा को पकड़ा तो सबको लगा कि शिकार पक्का है, लेकिन अगले ही पल शिकारी की फितरत बदल गई। तेंदुए ने उसे मारने के बजाय एक माँ की तरह दुलारना शुरू कर दिया। एक्सपर्ट्स ने इसे मैट्रिनल डिसिप्लेसमेंट कहते हैं, जहाँ शिकारी की ममता उसकी भूख पर हावी हो जाती है। ये साबित करता है कि जानवरों का व्यवहार हमारी सोच से ज्यादा है। क्या आपने कभी ऐसा देखा? कमेंट में बताएं और ऐसी ही फैक्ट जानने के लिए फैक्ट्स मारवाड़ी को सब्सक्राइब करें।